सपने तो बहुत से आते हैं। सपने कभी कभी ऐसे आते हैं जो हम भूल जाते हैं, ये कभी कभी ऐसा सपना होता है जो कि हमें सवेरे उठते हैं तो अपसेट हो जाते हैं, मन दुखी हो जाते हैं। ऐसे ही मैं आज एक सपना बताने जा रही हूँ जो कि हमें दिखाई दिया है। हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। आप मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए और अगला सपना और देखिए। अब मैं जो सपना बताने जा रही हूँ वो सपना बहुत ही रोमांचक है। असल में अगर जो आपको रात को पायल की आवाज़ सुनाई दे, पायल की आवाज़ से कई बार क्या होता है, लोग डर जाते हैं, क्या पता क्या है, कोई नेगेटिव चीज़ है, घर में कोई चीज़ आ गई है या भूत प्रेत है। पर मैं आपको बताती हूँ, अगर जो रात को 12 बजे से 3 बजे के बीच में ये पायल की आवाज़ हमें सुनाई दे, छत पे सुनाई दे, घर में सुनाई दे, अंदर सुनाई दे, तो समझो कि घर में कोई नेगेटिव चीज़ आई है। आपको उसी समय कोई भी अपने इष्ट देवता का जाप करना चाहिए। अगर जो 3 से 5 के बीच में ये आवाज़ सुनाई दे तो आपको खुश होना चाहिए कि आपके घर में लक्ष्मी माता का वास हुआ है, देवी माँ प्रकट हुई है। तो इसलिए आपको उस समय खुशी से मंत्र जाप करना चाहिए माता रानी का। इस तरह से बहुत से सपने होते हैं, बहुत से वो पायल के या कोई गुनगुनाने के या कोई आवाज़ के ऐसे आते रहते हैं सपने। पर मैं यही कहूँगी कि अगर जो 3 से 5 के बीच में आए, ये सपना बहुत ही शुभ होते हैं और मंत्र जाप माता रानी का करना चाहिए। आप मेरी अगली वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक करना ना भूलें और सब्सक्राइब कीजिए। जय माँ काली। थैंक यू।